स्टंप माइक में रिकॉर्ड ये चूं चा वाली आवाजें सुनकर आप लोग भी हंसने लगोगे। नंबर 3, जब अक्षर पटेल बताते हैं कि ऋषभ पंत स्टंप के पीछे से कैसी अजीबोगरीब आवाजें निकालते हैं। वो बीच में आवाज भी जो निकलता है नंबर 2, स्टंप माइक की बात हो और रोहित शर्मा पीछे रह जाए, ऐसा क्यों नहीं हो सकता। ये जैसू गली क्रिकेट खेल रहा है क्या? नीचे बैठ के रहे, जब तक बॉल चलेगा नहीं उठलेगा नहीं, नीचे बैठ के रहे। फाइनली नंबर 1, भाई रोहित शर्मा की जे वाली क्लिप मुझे बड़ी मुश्किल से मिली है, जब कुलदीप यादव थोड़ा ज्यादा विकेट चटकाने लगे थे। खेलने देना यार, अभी अभी आया, आड़ा मारने देना। एक आउट हुआ, आड़ा मारने देना।